डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद हसीब वल्द मोहम्मद सदीक। हसीब बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं। आ जाएं, शाबाश, आपका पहला टेस्ट है। वेरी गुड। हसीब बेटा होम रो है। यस सर। अच्छा, एक क्वेश्चन भी मैंने आपसे पूछना है जी। आप मुझे बताएं कि पेंट किस तरह का सॉफ्टवेयर है? माइक्रोसॉफ्ट पेंट क्या चीज़ है? MS पेंट, यस। ड्राइंग करने के लिए इस्तेमाल होता है। ड्राइंग करने के लिए इस्तेमाल आता है आपको कुछ ड्राइंग की? जी। वेरी गुड, शाबाश, ठीक है जी, बिल्कुल सही है। होम रो है आपकी। बेटा बैठ जाएं, फिर जो है वो स्टार्ट करें। देखते हैं कि क्या स्पीड आती है। ठीक है जी, हसीब को आप फोकस करें, फिर देखते हैं कि हसीब हमें क्या स्कोर है। अगर आपने बनानी है तो आप ऐसे बना लें, शॉर्ट में सीधा मुकर नहीं, सीधा सीधा। अच्छा, लॉन्ग पे लिखना है। गुड। हाँ, तस्वीर दे दो। दिखाओ मुझे। यस, हो गया जी। वेरी गुड, वेरी गुड। हसीब क्या स्कोर आया है? हाँ हाँ, आगे 50। अच्छा, मुझे ये भी बताएं कि मिस्टेक्स क्या हुई? सर मिस्टेक्स हो गया 10 मिस्टेक्स हुई। टाइम कितना स्पेंड किया है आपने? टाइम 1 मिनट 10 सेकंड। अच्छा, वेरी गुड। इसमें स्कोर तो रीजनेबल स्कोर है हसीब। इसका मतलब है कि आप अच्छे जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो और स्कोर आए हुए हैं वो 63, 62 तक हैं हाईएस्ट। कोशिश करें कि आगे चल के आप इसको और मज़ीद आगे ले जाएं। लेकिन वेरी गुड, शाबाश, आपकी बनती है 40 तक हमारे पास। शाबाश, ठीक है। नो जी नो, मैं अभी जो है वो एक ही सवाल पूछ रहा हूँ, फिर सवाल जो आपका जो है वो दोबारा से सेशन होगा। शाबाश शाबाश, ठीक है जी, थैंक यू।